आज हमने सिद्धार्थ के लिए पीसी बिल्ड किया है और ये पीसी वडाला आरटीओ जाएगा मुंबई में। Z790 टोमाहोक के साथ हमने 14 जनरेशन का 4900K प्रोसेसर यूज किया है। अब तक का सबसे पावरफुल प्रोसेसर है। 32 GB रैम के साथ हमने DDR5 रैम यूज की है। 12 GB का ग्राफिक कार्ड है। जीपीयू के लिए बजट कम था थोड़ा। हमारे पावरफुल प्रोसेसर को कूल रन करवाने के लिए 360 mm का रेडिएटर यूज किया है। 1 TB की XPG S70 ब्लेड M.2 NVMe यूज की है। तो स्पीड और रेंडरिंग जैसे परफॉर्मेंस में आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। बाकी यहाँ पर क्रिस्टल एक्सल हमने एंट ई स्पोर्ट ब्रांड की डुअल चेंबर वाली कैबिनेट यूज किया है। कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर आपको भी पीसी बिल्ड करवाना है, क्वालिटी और सर्विस में बिलीव करते हो तो एम मशीन बिल्ड को कांटेक्ट कीजिए अपने लिए आज ही अपने बजट के अकॉर्डिंग एक बेस्ट पीसी बनवाने के लिए। बाकी हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो जरूर करना।